हाय एवरीबॉडी, वेलकम टू कनाडा। कनाडा में आज मुझे लगता है कि मैं पिछले यहाँ पे 2-3 सालों से रह रहा हूँ। मैंने तो इतना स्टॉर्म नहीं देखा है। फिलहाल जो मेरी हाइट जो है वो 5.5 फुट 6 इंच है ना। मैं दरवाजा खोलूंगा और आपको बताऊंगा कि यहाँ पे अभी मेरे यहाँ तक कहाँ तक बर्फ आ चुकी है पिछले एक दिन के अंदर, और अभी एक दिन स्टॉर्म और आना है। तो अभी देखते हैं जी, Probably 2 days. दरवाजा बहुत टाइट हो गया, खुल नहीं रहा। पर ये देखो जी, यहाँ तक बर्फ आ चुकी है मेरे यहाँ तक पैक हो रही है, और अभी बर्फ पीछे और पड़ रही है। ज्यादा खोल नहीं पाऊंगा मैं फिलहाल।